મેમન ઓર્ગેનાઇઝેશન દ્વારા સમાજસેવી કાર્યો અને નેટવર્કિંગ માટે ડબ્લ્યુએમઓ કન્વેશન એડિશન બે હજાર ચોવીસ અને બેરોજગાર યુવાનોના સારા ભવિષ્ય માટે મેગા જોબ ફેરનું આયોજન વૈશ્વિક સ્તરે મેમોન્સે ભારતીય ઉપખંડમાંથી ઉદભવતા મુસ્લિમ વંશીય જૂથ છે પરંપરાગત રીતે મેમનો વેપારી સમુદાય છે પરંતુ જેમ જેમ વર્ષો વીતતા ગયા તેમ તેમ તેઓ અન્ય વિવિધ વ્યવસાયોમાં વધુને વધુ વૈવિધ્યસભર બન્યા છે મેમનો પર ઉપકારમાં તેમની સંડોવણી માટે જાણીતા છે અસંખ્ય મસ્જિદો અનાથ આશ્રમો સેનેટોરિયા શૈક્ષણિક સંસ્થાઓ દવાખાનાઓ હોસ્પિટલો મુસાફરીખાનાઓ સોસાયટીઓ વગેરેનું નિર્માણ વિવિધ સમય અને વિવિધ સ્થળોએ મેમન દ્વારા કરવામાં આવ્યું છે અને તેઓ હવે વિશ્વના સૌથી પ્રબુદ્ધ અને પ્રગતિશીલ સમુદાયોમાં સામેલ છે वी हैव द नेशनल अहमदाबाद देश आज एक बड़े क्रिटिकल जंक्चर पे है सर और मुझे लगता है कि आप यहाँ के युवाओं को प्रमोट करने के लिए जो जॉब फेयर और जो आप एक्सपोक्ट कर रहे हैं ये एक आत्मनिर्भर भारत की तरफ बहुत इम्पोर्टेंट स्टेप है इस कम्युनिटी के लोग भी देश के प्रगति में आगे जुड़े तो मुगल कम्युनिटीज भी नोन एज अ वेरी जेनरस Community, he is looking at progress and growth. तो ये जो 87 था उसके बारे में आप और अपना एक मैं सेक्रेटरी जनरल हूँ डब्ल्यू एम ओ से शरीफ महमद मेरा नाम है और ये एटी सेवन जो जॉब फेयर रखा था हमने वो इसलिए हम वैसे तो हर साल रखते हैं पन बीच में दो साल कोविड की वजह से थोड़ा सिस्टम हमारा गड़बड़ हो गया इस साल हमने रखा था और कल करीब करीब 2500 लोग आए थे जॉब के लिए और उसमें से 700 जन को हमने जॉब ऑन द स्पॉट दे दी है कंपनियों से बात करके और उसमें बैंकिंग सेक्टर थी हॉस्पिटल सेक्टर था इंजीनियरिंग सेक्टर था टाटा मोटर्स जैसी बड़ी बड़ी कंपनियाँ थी फिफ्टी कंपनी के बंदे आए हुए थे और उन्होंने ये इंटरव्यू लेके सात सौ जन को जॉब दी दूसरी बात ये है कि ये सिर्फ मेमन कम्युनिटी के लिए नहीं है ये सभी लोगों के किसी भी धर्म से इसका कोई लेना देना नहीं हम वो चीज़ को मानते नहीं हैं इस देश का जो विकास है हमारे प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि सर्व सर्वनोसाथ सर्वनो विकास तो उस बीच में ही हम भी काम करते हैं कि भाई सबको साथ लेके चलना और सबके लिए काम करना तो कल का जो जॉब फेयर था उसमें जो नौकरियां मिली है सभी लोगों को मिली है ये कोई हम स्पेशली कास्ट बेस्ड नहीं करते हैं तो वो सबसे बड़ी बात होती है और सर आई थिंक आज सुबह से जो एक सेलिब्रेशन का माहौल है और आप लोग सारे कम्युनिटी के लोगों को इंस्पायर कर रहे हैं टू कम फॉरवर्ड फॉर द नेशन सो ये जो आज एक्सपो हो रहा है व्हाट इज़ द मेन ऑब्जेक्टिव द मेन ऑब्जेक्टिव एक्सपो इज़ कि आप लोग सब मिल के चले देखो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अकेली या एक डोनर पे तो नहीं चल सकती सबका साथ होगा तो ही चलेगी तो यहाँ पर हम लोग अवेयरनेस जगाने मिलते कि देखो ये ये काम हो रहा है किस तरह से हो रहा है माइक्रो फाइनेंस हाउसिंग मेडिकल एजुकेशन स्कूल फीस सब कुछ हो रहा है तो इसमें आप लोग भी सब ज्वाइन करें कि कॉन्ट्लिक्स का मेन मकसद ये है कि आप लोग सब मिल के आए साथ में ताकि हमारी कम्युनिटी को फ़ायदा हो और सर काठियावाड़ से बिलोंग करता है मेहमान का मेन रूट्स तो आपने वहाँ पे काठियावाड़ में गुजरात में क्या क्या किया है आपको देखिए सबसे पहला तो एजुकेशन के बारे में मैं बता दूँ आपको एजुकेशन के लिए हमने सारे बच्चों के लिए जो नीडी पीपल है उनके बच्चों की फीस वगैरह के लिए इंतजाम किया है ताकि उनका एजुकेशन आगे बढ़े और कोई बच्चा पैसे के मामले में पैसे के बिना पढ़ा लिखा ना रहे अनपढ़ ना रहे ये हमारा पहला फोकस है चालू किए हमने तेरह स्कूल चालू किए हैं हॉस्पिटल है हमारी दो हॉस्पिटल में पालघर में है और हमने छः कॉलोनियाँ बनाई है नीडी पीपल्स के लिए जिनके पास कच्चे मकान है सेंटर नहीं है उनको मकान भी दे रहे हैं तो हमारा काफ़ी सारा काम गुजरात सौराष्ट्र महाराष्ट्र में चल रहा है पालघर में बहुत बड़ी हॉस्पिटल हमने बनाई है क्योंकि वो लोगों को सर कभी कभी है ना जो तकलीफ़ पड़ती तो थाना जाना पड़े या वापी जाना पड़े इसलिए पालघर को सेंटर बना के हमने वहाँ स्कूल करिए अरे हॉस्पिटल करिए वहाँ कॉलोनी बनाने जा रहे हैं तो ताकि वहाँ के जो पब्लिक है वो भी रह सके जसदंड जामनगर राजकोट भावनगर धोरा ये सब जगह पे हमारी कॉलोनियाँ बन रही है अभी कुछ बन गई है महाराष्ट्र में में बन गई है महाराष्ट्र के अंदर कुछ कॉलोनियाँ हमने बनाई बनाईकला मालेगांव माले सब जगह पे और सबसे ज्यादा फोकस हमारा एजुकेशन और हाउसिंग पर आखिरी सवाल है सर मेरा हाँ ये जो आप पूरी मुहिम कर रहे हैं समाज के लिए और पूरे कम्युनिटी के लिए गवर्नमेंट का सपोर्ट होता है या सी एस आर ये सी एस आर भी और गवर्नमेंट का सपोर्ट जहाँ चाहिए हमें मिल जाता है जैसे कल के जॉब फेयर की मैं बात करूँ तो गुजरात गवर्नमेंट का जो रोजगारी योजना का एक है उनमें से लोग आए थे और वो भी बीस कंपनियां लेके आए थे और काफी सारी रिज्यूम भी लेके आया था और सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि अभी पी के घर पे जब हम लोग गए थे जब माननीय प्रधानमंत्री बुलाए थे आई आई रिप्रेजेंटिंग द द मेमन मेमन कम्युनिटी फर्स्ट टू गो टू हिज हाउस तो ये हमारी पब्लिक की दुआएं प्रधानमंत्री ने नौ जन को बुलाए थे उसमें हसीन भाई एक थे और मेमन कम्युनिटी का रीडिंग उन्होंने करके ने, ने, ने काफ़ी सारी बात की है और प्रधानमंत्री जी भी बहुत खुश हुए हैं और आगे हमको मिलने को भी कहा है कि एक, एक, एक बार हम मिलेंगे वापस और उसके बाद क्या कर सकते हैं माइनॉरिटी के लिए उसके लिए भी काफी पॉजिटिव चीज सर देखा कि आपके कल इनाग्रेशन के लिए अमित ठाकर जी खुद आए थे तो उसके बारे में भी प्लीज अमित ठाकर जी बहुत खुश हुए ये सब देखकर और उन्होंने तीन तारीख का कुछ बोले भी है ना क्या बोले है? तीन तारीख को उन्होंने एक प्रोग्राम रखा है माननीय अमित भाई शाह जो हमारे होम मिनिस्टर है सेंट्रल वो आने वाले हमारे सी आने वाले एम एस एम जो नहीं ये नए जो प्रोजेक्ट चालू करते हैं स्टार्टअप प्रोजेक्ट

વિશ્વ મેમન સંસ્થા સમુદાય માટે ઘણા ચેપ્ટર દ્વારા હાઉસિંગ અને પુનર્વસન હેલ્થકેર અને શિક્ષણ જેવા માનવતાવાદી પ્રોજેક્ટ્સ અને પ્રવૃત્તિઓમાં સક્રિયપણે સામેલ છે ગુજરાત વિધાનસભા સભ્ય કોર્પોરેટર અમિત ઠાકર દ્વારા ઉદઘાટન કરાયેલ આ જોબફેરમાં લગભગ પાંચ હજાર સાતસો બાવીસ એન્ટ્રી લેવલની નોકરીઓની નોકરીની તકો પ્રદાન કરતી પાંત્રીસથી વધુ કંપનીઓની હાજરીની સાક્ષી બને છે સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ ચેનલની ટીમ અને જે સત્ય છે તે જ બતાવશે આપ જોતા રહો સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ ન્યુઝ ચેનલ ગુજરાત ની ધરતી નું એટલે કે સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ અમારી સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ ચેનલને લાઈક કરો શેર કરો અને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને જોડાયા રહો સમાચાર ટુડે ન્યૂઝ ન્યુઝ ચેનલ સાથે મળશે દરરોજ ઇનામ જીતવાની તક અમારા સભ્ય બનો જોડાવો અમારી સાથે